आपकी वीडियो भी बिना साउंड इफेक्ट के बोरिंग लगती है? ऑफ कोर्स बोरिंग लगेगी। तो आप भी साउंड इफेक्ट SFX को खोज रहे हैं, तो मैं बता देता हूँ, यहाँ आपको 100 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट मिलेंगे। वो भी अभी की वीडियो में जेन्युइन ट्रेंडिंग वाली यूज़ हो रही है, देख सकते हो। तो इसे कैसे लें? आपको कैपकट में देखने को मिल जाते हैं, जो मेरे टेलीग्राम पर ये ऐप है और मैं इसे पिन कर दिया हूँ। तो आप डायरेक्ट वहाँ से डाउनलोड कर लो, फिर ऐप को ओपन कर लो, फिर आपको नीचे ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर लो, फिर साउंड इफेक्ट्स दिखेगा, उस पर क्लिक कर लो। यहाँ आपको सारा साउंड SFX दिख जाएगा और ये विदाउट VPN है, VPN कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। और ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो कमेंट में हेल्पफुल टाइप जरूर करना।